रहस्यमयी HUM आवाज। दुनिया में कुछ लोग एक अजीब हमिंग साउंड सुनते हैं। इस मिस्ट्री को कहा जाता है द हम, लो फ्रीक्वेंसी आवाज जिसे हर इंसान नहीं सुन पाता। साइंटिस्ट्स आज तक इसका एग्जैक्ट सोर्स नहीं ढूंढ पाए। मशीन्स, धरती की वाइब्रेशंस या कुछ और। क्या आपको ये आवाज सुनाई देती है?